अब तक आपने हमारे सभी वीडियो और हमारा ट्रेलर वीडियो पे अच्छा रिस्पांस दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी आपका साथ और सहयोग ऐसा ही रहेगा। इसी उम्मीद के साथ आज हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं। शरीर की छोटी मोटी तकलीफ़ें, बीमारियां, प्राणायाम व योग द्वारा कैसे उनका इलाज व रोकथाम। आज हम बात करेंगे कोल्ड एंड कफ यानी सर्दी, खांसी, जुकाम के बारे में, जो एक बहुत कॉमन तकलीफ है। मौसम बदलने के साथ गलत खान पान की वजह से ये बीमारी, ये तकलीफ किसी को भी हो सकती है। तो मैं ये सलाह दूंगी सबको कि ये जो अगर सर्दी हो ही ना, इसके लिए इम्यूनिटी बढ़ानी बहुत ज़रूरी है और उसके लिए हमें प्राणायाम डेली करना बहुत ज़रूरी है। श्वसन प्राणायाम डेली करने के लिए करो और इस चीज़ को दूर भगाओ। यदि आपको सर्दी हो गई हो, जुकाम खांसी हो गया हो, तो प्राणायाम में कुछ प्राणायाम विशेष रूप से इन चीज़ों को कंट्रोल करते हैं, जैसे भस्त्रिका, लॉन्ग ब्रीदिंग, अनुलोम विलोम और सूर्य भेदन। ये प्राणायाम आप दिन में 2 बार करके इसका लाभ ले सकते हैं। आपको इन प्राणायाम के बारे में ज़्यादा जानकारी लेनी हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। और इसका सब पूरा फायदा लेने के लिए आपको खान पान का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। धन्यवाद। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका आभारी, धन्यवाद।